के पाला पोर्षा बढ़ा किया, अब आगे मेरा नसीब है, मेरी सारी जरुरतों को टैम से पूरा करता है, बाब बेसक मेरा पकी है एक सक्स ऐसा मेरी जिन्दगी में, जिसकी कोई भी बात मुझसे टाली नहीं जाती, वो करे अगर दुआ भी जूटी, मगर उसकी दुआ खाली नहीं जाती, और एक माँ पाल देती है, दस बेटे अपने, पर दस बेटों से मिल कर एक माँ पाली कि खुले आस्मान के नीचे आंगन का महता कुलजार होती है बेटियां हर मावाप का प्यार होती है बेटियां तुम चाहो मगर कितना भी वेटा हर पिर्टेक राश्ट किसान होती है बेटियां आप कौन होते हैं हमें सजा सुनाने वाले पहले ये विताव तुम्हेरे किस गुना के गुनेगार है हम और एक ये मजबूरी है तुम से प्यार है दिल से वरना तुम जैसे कितनों का प्यार है हम के गुना निगाह करती है इसके करने का और जेलना दिल को पड़ता है और ये इसकी खेल ऐसा है जिसे दिन रात खेलना पड़ता है हमने भी की थी एक तरफा मुभबत तभी तो ये हाल हुआ है और तेरे जाने के वाद ना लिये कभी नसे कसारा मेरे रोरो कर ऐसा हाल हुआ है के बड़ी सिद्द से चाहा जिसको उसी ने ये हाल किया है के बड़ी सिद्द से चाहा जिसको उसी ने ये हाल किया है दिल तो तोड़ा ही मेरा भरी मैफिल मुझे निलाम किया है और अब उसे फर्क नहीं मेरे होने या ना होने से अब यारो तुम ही बताओ क्या फायद ऐसे सक्स के लिए रोने से कोशिष ठीक थी उनकी दूर जाने की हिम्मत ना थी मुझे सीधा आकर बताने की और बहाना साधी का बताया बहाना साधी का बताया उसने मुझे छोड कहीं और जादिल लगाया जो डरते थे कभी भूतों से ना विक भूतों से भी ना कभी आज खुद के साय से डरने लगे हैं हमसे बहिंताम होबत करने वाले विवजा नफरत करने लगे हैं इसी तरह महफूज रहो तुम बस दिल से यही दुआ निकले इसी तरह महफूज रहो तुम बस दिल से यही दुआ निकले तुससे ए खुदा उससे अलग एक पल जीना पड़े उससे पहले हमारी जान निकले तेरे अजनवी सहर में हम तेरे अजनवी सहर में अंजान हम बस तुझ पर भरोसा कर वैठे तूधो के वाज निकली तो तेरा सहर कैसा होगा